Good morning all of you. How are you all? गुड मॉर्निंग हाउ आर यू। अभी मैं स्कूल जा रही हूँ। स्कूल से आके मैं आपको अनिकेत का रूबिक क्यूब कलेक्शन दिखाऊंगी कि उसने कितने कलेक्शन कर रखा था उसका। यहाँ पे धूप अभी बहुत पता हो रही नहीं है कि वो खेल भी पाता है कि नहीं पाएगा, लेकिन उस समय इसका रिकॉर्ड था। आई थिंक 6 सेकेंड और 11 सेकेंड में वो कंप्लीट कर लेता था अपना रूबिक क्यूब। शाम को दिखाऊंगी मैं आपको। हम स्कूल जा रहे हैं। देखिए बाहर का मौसम कितना खराब है, बहुत ज़्यादा फॉग हो रहा है यहाँ पे। आके आपसे मिलती हूँ और उसे भी कहूँगी सॉल्व करने के लिए। पता नहीं कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा। चलिए, एक बॉक्स में उसने कितने सारे रूबिक क्यूब्स रखे हैं। चलो अब उसी के पास चलते हैं, देखते हैं बताएगा इसमें क्या क्या है, कौन कौन सा रूबिक क्यूब है। मैं आपको ना एक इसकी वीडियो भी शेयर करूँगी जो इसका कंपटीशन स्कूल में हुआ था। नहीं बताना है कौन सा रूबिक क्यूब है। ये है 2x2। याद है कुछ? भूल गया। अब टाइम तो बहुत हो गया है। कब किया था तुम्हारे स्कूल में कंपटीशन? था एक बार ना। यस बहुत टाइम हो गया। कौन सी क्लास में पढ़ता था तब? 9th। नाइन्थ। नहीं, कंपटीशन 11th में हुआ था। कंपटीशन 11th में तो करता था, शुरू में 9th में कर दिया था। 9th में करना शुरू किया था। देखिए मैंने ना इसके सारे बाहर रख दिए हैं रूबिक क्यूब। ये देखिए, एक तो ये है ना कोई ट्रायंगल सा है। अनी इसे क्या कहते हैं? पता नहीं मुझे। हाँ, ये भी तूने मंगाया था ट्रायंगल वाला। कितने सुंदर सुंदर हैं, सब भूल गया खेलना। अब तो सारी लगेगा कि सॉल्व करने। याद आ रही है इसे अपने ना गेम की, कि मैं कैसे खेला करता था। इसका दिन भर हाथ चलता था, दिन भर। अपने साथ जब पढ़ने बैठता था तो इसे साथ में लेके बैठता था। जहाँ मम्मी इधर उधर हुई नहीं, टीचर इधर उधर हुआ नहीं, स्कूल में भी डाल के लेके जाता था, घर में भी इसी को लगा रहता था। हो गया लगता है ये वाला सॉल्व। एक गड़बड़ रह रहा है, बाकी हो गया। यस। कहीं तो गड़बड़ हो रही जरा सी। है जरा सी नहीं, ये फॉर्मूला होता है फाइनल ईयर का, मुझे याद नहीं है। फाइनल। अब इसे बॉक्स को ना बाहर ही रखना, जब टाइम मिले इसे करना, ठीक है नहीं? टेन सेकेंड। 16 25 30 35 45 1 minute 110 Stop.
10, Very good. 25, 35, 42, 44,